आज का दिन धमाकेदार जाता है क्योंकि आज बहुत सारे क्लाइंट्स के डीएम आते हैं। तो इसमें से किसी को अपनी ज्वेलरी आईडी के लिए रील बनानी थी और किसी को अपनी जिम वीडियो एडिट करवानी थी और इन सबको मिलाकर आज की अर्निंग कुछ इतना होता है। हेलो, मैं हूँ एक वीडियो एडिटर हूँ। मैं अगले 2 मंथ के अंदर वीडियो एडिटिंग से एक पीसी बिल्ड करने का चैलेंज लिया हूँ और आज है मेरा डे 6। हमारे यहाँ पे फर्स्ट क्लाइंट को अपनी ज्वेलरी आईडी के लिए एक रील एडिट करनी थी और दूसरे क्लाइंट को अपनी 3 जिम वीडियो एडिट करवानी थी और मैंने 3 रील को गलती से 150 वाले फॉर्मेट भेज दिया। अब मुझे 3 वीडियो को 150 रुपए में ही एडिट करना पड़ा। तो इन सबको मिलाकर आज की अर्निंग होती है 700 रुपए। अगर आपको भी जानना है क्लाइंट्स कैसे लाते हैं तो आप मुझे फॉलो करके नीचे कमेंट कर देना क्लाइंट्स और मैं तुम्हारे डीएम में कुछ कैट्स भेज दूंगा।